जब भी हम रिसोर्ट आते हैं तो हम बहुत ही देख कर आते हैं कि हमारे पैसे एटलीस्ट वेस्ट ना हो, हम पूरी तरीके से एंजॉय कर सकें, हमें अच्छा लग सके। और एग्जैक्टली हर बार की तरह ये रिसोर्ट भी बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छा है। और ये हम नीचे आ गए हैं ऊपर से बिल्कुल लेक के पास। देखिए यहाँ वॉशरूम है, यहाँ बैठने के लिए है। वो रहे मेरे दोनों बच्चे, है ना ब्यूटीफुल, सुंदर सी जगह सी। मुझे तो बहुत सुंदर लगी, आप लोग बताएं आप लोग को कैसी लगी। हाय शनाया, हेलो शनाया, हेलो बेबी, कुकू, हेलो। शनाया गुस्सा हो गई या थक गई? तुम तो पापा के कंधे पे बैठ के आई ना।